अस्सलाम वालेकुम जी, की हाल है मेरे भरावां दा। अज दा व्लॉग होगा शुरू जी। अज आप आए हैं डेरे, फिर आना कोई दोस्त आए हुए, सहेला बैठा आ, सैरी आ। अज लगना अपने पानी, तो पानी खाले च आ गया वा। आ थोड़ा नज़र आ रहा होना, पानी भजा आ रहा स्पीटो स्पीटी मेरे वालों। तो अज अपनी हैगी सी जी पानी की वारी। तो पानी का जोड़ा है अज है जी मेरा दिन। तो पानी पहुँच गया आहिस्ता आहिस्ता खाले च। आप लाई हुई है जी खट्टी, जोड़ा आप किन्नो मालडा संगतरा बेचते हैं ना, आख ला के खट्टी है। तो अज कर लगे सफाई। आ गंद मारो मार चढ़िया होया वा, तो करनी अज सफाई। तो वह भी थोड़ा थोड़ा दिखाने। आ देखो जी इदा गंद चढ़िया सीगा। आ हुण भाई कर रहा वा जी सफाई। यदी सफाई हो जानी आ, गंद अगे देखो पिछे इदा साफ हो जाती है। आज ही हो गई सफाई जान के आ जितों हिस्सा साफ हो गया। दा ढेरियां लगी जांदियां, गंद जी 2 दिन जाना सुक मुड़ के चक के मारना बाहर। सारा ही प्रोसैस। आ विच ही किते लसन की सफाई हो रही है, भी वह भी विच ही आ। किते खट्टी दी किते लसन की, सारी मिक्स जही आ। अज सफाई का दिन आ।